जानदारों को ठंडे तरीन औकात में नीम गर्म पानी फ्राहम करना बेहतरीन हिकमत अमली है। इसी सिलसिले में इस तरह के वाटर हीटर, बल्ब या गरमाइश के दीगर जराए इस्तेमाल में लाए जा सकते हैं ताकि पोल्ट्री बर्ड्स जिस्मानी जरूरत के एन मुताबिक पानी पिए, हुलिये, बाफ्तें, पट्टे आज़ा मुतासर ना हो और सर्दी का मुकाबला करने की भी ताकत बहाल रहे। छोटे ड्रिंकर्स हैं तो इनमें नीम गर्म पानी शामिल करें। बड़े वाटर टैंक्स हैं तो इनमें 10 से 15 से 20 मिनट्स के लिए वाटर हीटर लटका दें। जैसे जैसे पानी इस्तेमाल होता जाए, लेवल कम होने लगे तो वाटर हीटर नीचे करते जाएं।